बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो आप सब। आज मैं लेकर आई हूँ चिकन कौरमा, देगी चिकन कौरमा, जिसके लिए मैंने ले लिया है 1 किलो मुर्गी, 1 पाव दही है मेरे पास, 1 प्याली होममेड मेरी ब्राउन की हुई प्याज है। इसके साथ ही ले लिया है अदरक लहसुन टेबल स्पून, चौथाई चमचा गरम मसाला पिसा हुआ मेरा होममेड ही है ये। दालचीनी के टुकड़े हैं दो बड़ी इलायची, 2 चुटकी जावित्री है, हरी इलायची 4, लौंग 4, काली मिर्च 4 से 5 और टेबल स्पून सफ़ेद ज़ीरा है ये मेरे पास। देखिए, साथ ही मैंने ले लिया है हल्दी 1 टीस्पून, लाल मिर्च है 1 टेबल स्पून, पिसा हुआ धनिया है 4 टेबल स्पून, चुटकी पीला कलर है, नमक हस्बे ज़रूरत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दही में तमाम मसाले शामिल कर दें। ये देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 1 प्याली मैंने घी गरम किया है, इसमें मैंने साबुत खड़े गरम मसाले डाल दिए और साथ ही ये दही वाला मिक्सचर जिसमें धनिया मिर्ची अदरक लहसुन शामिल किया था वो डाल दिया है और इसकी भुनाई करें। देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब तेल ऊपर आ जाए तो इसमें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम चिकन शामिल करके इसे अच्छी तरह भूनना है। ये आप बीफ मटन में भी बना सकते हैं, बड़ा प्यारा बनता है ये कौरमा। ये देखिए, मैंने प्याज भी तल के रखी है जिसकी रेसिपी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप देख लीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब प्याज शामिल कर दी। ये देखिए, इसे अच्छी तरह से भूनें, इतना भूनना है कि तेल ऊपर अलग से घी नज़र आने लगे। अब मैंने इसमें डाल दी 1 प्याली के करीब पानी। ये देखिए, माशाअल्लाह कितनी प्यारी खुशबू आ रही है, पूरा किचन महक गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मेरी घर में जो मलाई रखी हुई है 2 टेबल स्पून, ये मैंने मलाई शामिल करी है। ये देखिए, इससे बड़ा क्रीमी जायका आएगा चिकन के अंदर, फ्लेवर में भी बहुत फ़र्क पड़ता है। ये देखिए, ये 2 टेबल स्पून मेरे पास पिसा हुआ खोपरा है, गरम मसाला ये और ये चुटकी पिसी हुई हरी इलायची है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये कौरमे में मैंने डाल दिए मसाले, इसे हल्के हाथ से घुमाया और धीमी आंच पर इसे 10 मिनट पकाना है। अब देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। केवड़ा एसस डाला मैंने, इसमें तैयार हो गया है। सर्विंग बाउल में मैंने ले लिया है। नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए, बकरीद स्पेशल के लिए मुझे लाइक एंड शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा फैमिली एंड फ्रेंड मेंबर के साथ। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलती हूँ। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।